गुली फुटी थाना अधिकारी मृत्यु अंटारे रिभल्वर रखिथिबा बेले असावधानता जोगु गुली फुटिथिबा संदेह गुली फुटिबा जोगु भंजनगर गांगपुर थाना आईआईसी मृत्यु घटिथिबा सूचना। मृतक हेले आईआईसी देव कुमार गमांग। आस्का हॉस्पिटल ले आईआईसी को मृत घोषणा कले डाक्टर। आज आरंभ होइछि विधानसभा बजेट अधिवेशन अभिभाषण ने सरकार सफलता बखाणिले राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल। महामारी माओ मुकाबला क्षेत्र में राज्य सरकार कार्यपंथा उपरे देले गुरुत्वारोप। सेहीपरि ओडिशावासी स्वास्थ्य और शिक्षा और अन्य क्षेत्र में राज्य सरकार उल्लेखनीय कार्य संपर्क में उल्लेख करिसेंति राज्यपाल गणेशी लाल। पुरी जिला गोप तहसिल में 2टी स्थान मिली पेट्रोल और गैस संधान। एने सूचना देछि ऑयल इंडिया संस्था। चिन्हट 8 एकर जगार हेबो बोरिंग। स्थान चिन्हट पर जनप्रतिनिधि आलोचना करी निया जाइछि मतामत। गोप और महलपड़ा पंचायत रे चिन्हट होइछि 8 एकर जगह। चीन विदेश मंत्री को अजित डोभाल स्पष्टोक्ति। प्रथम सीमारू सेना हटाओ तापर कथबार्ता। भारत गस्त में आसथिबा चीन वैदेशिक मंत्री वांग यी को एपरी सफा सफा जवाब देइछन्ति भारतर राष्ट्रीय सुरक्षा परामर्शदाता अजित डोभाल। दुई देशर सीमा विवाद को नहीं उभयंक मध्य 2 घंटारू अधिक समय धरी होइछि आलोचना। रूस यूक्रेन युद्धर 30 दिन में रूस को बाइडेन को चेतावनी। रूस यूक्रेन उपरे रासायनिक अस्त्र प्रयोग कले यूक्रेन नुह यार जवाब देव अमेरिका। यह छड़ा रूस यूक्रेन उपरे जेउ सबु अस्त्र प्रयोग करिवो सेही समान अस्त्र रूस उपरे प्रयोग करिवो नाटो। एपरी चेतावनी देइछन्ति बाइडेन। बाइडेन को एपरी चेतावनी परे रूस यूक्रेन युद्ध को नहीं बढ़िबारे लागिछि आशंका।